हेलो, दिस इज वीर फ्रॉम सरस्वती क्लासेस नारोल अहमदाबाद. फ्रेंड्स, चैप्टर नंबर 3 लीनियर इक्वेशन ऑफ स्टैंडर्ड नंबर 10 इज गोइंग ऑन. वी हैव डिस्कस्ड ऑल थ्री मेथड्स रिलेटेड विद दिस चैप्टर. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस वंस अगेन क्रैमर मेथड और क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड विद अ डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चन. We are discussing exercise 3.6, question number 2. Till now, up to 3.5 exercise, we have seen simple kind of questions. Here, a question is completely different from those which we have discussed earlier on. Friends, here is a question where we have to assume certain variables. For example, you can see with the second question that I am taking over here, 2 upon root x plus 3 upon root y is equal to 2, 4 upon root x minus 9 upon root y is equal to minus 1. Friends, as we all know that there should not be x or y variables or any variable in denominator side. So first of all, we should have to make the equations. For making equation, we have to convert those values, those variables which are given in the denominator side. How they can be changed? Let's see. Suppose 1 upon root x is equal to 1. We have to assume as any variable you want, m and x, y, z, a, b, c, d, x, y, whatever you like. So 1 upon root x, wherever you see, just put value a. Similarly, 1 upon root y, wherever you see, put value b. We have given 2 upon root x, so we can write it 2 upon root x is in the form 2 into 1 upon root x, because 2 is 2 multiplied by 1, we will get the same result. So we have just diversified or departed 1 upon root x from 2. So wherever you see 1 upon root x, you will put a, so it will become 2a. Similarly, 3 upon root y, so we have diversified 2 from 1 upon root 5. So wherever you see 1 upon root y, you can see b, so it will be 3b. On the very same condition, we will do the second data. So 4 upon root x, it will be 4a. 9 upon root y, it will be 9b. And as we all know that when we are going to solve cross multiplication method, all the variables should be on the left hand side of 0. So friends, these are the two equations we found over here. And friends, we all know कि जब तक question simplify नहीं होगा तब तक हम उसको calculate नहीं कर पाएंगे. तो सबसे पहले कोई भी question होगा, कैसा भी अगर आड़ा बड़ा question दिया हुआ है, तो we have to simplify first of all that. So हमने उसको simplify कर दिया है. Now जैसे कि हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड डिस्कस करने वाले हैं, तो हम सबको पता है कि हमें ए बी और सी की वैल्यू का पता करना पड़ेगा. सो ए वन ए टू इज दैट 2 अपॉन 4, 3 अपॉन माइनस 9, माइनस 2 अपॉन 1. सो व्हेन वी चेक आउट वेदर दे हैव यूनिक सॉल्यूशंस और नॉट, वी आर द बेसिक थ्री फैक्ट्स विच वी हैव डिस्कस्ड इन प्रीवियस सम. आई हैव पोस्टेड इन द यूट्यूब, यू कैन सी ओवर देयर दैट इफ a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, how we can come over here? We can see from here that your a1 upon a2 is 2 upon 4, while your b1 upon b2 is 3 upon minus 9. You can see the both are not same. Someone says that if we divide these two values, we'll get the same. No, it is not possible. 2 is a 4, 1 upon 2 answer will be there, and 1 upon 3 answer will be there. Even more, this is in the plus form while this is in the negative form. So both are not same. So it can be said we can get an unique solution over there. So your method is cross multiplication method. We will apply the formula a is equal to b is equal to 1. So a ke liye kya karenge? We can use by formula. पर मैंने आपको previous lecture में भी define किया था, अभी फिर से करता हूँ कि जब हम a की डिटेल देखने जाएंगे तो a का डेटा को क्या कर देंगे? रिमूव कर देंगे. हम b और c का डेटा रखेंगे. यू कैन सी 3 माइनस 9 माइनस 2 माइनस 1. इज इट माइनस 1 और 1? जस्ट अ मिनट,
All right, this is plus, not having an issue. So when we are going to solve A data, we'll put 3 upon 3 minus 9 minus 2 1. जहां से खत्म हो रहा है वहीं से स्टार्ट करेंगे माइनस टू वन, और जब बी में जा रहे हैं तो टू वन तो ऑलरेडी आ चुका है, रिमेन क्या बचा प्लस टू एंड फोर, विल पुट डाउन टू एंड फोर ओवर हियर, एंडिंग फ्रॉम टू एंड फोर रिमेन्स व्हाट, व्हेन वी डू द डेटा ऑफ वन विल रिमूव दैट, इट विल बी थ्री एंड नाइन, थ्री एंड माइनस नाइन. नाउ आफ्टर पुटिंग दिस वैल्यूज वी विल क्रॉस मल्टीप्लाई. हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करिए आप, 3 बन जा 3, 9 2 जा 18, माइनस माइनस प्लस 18, पर आपने बताने खबर से कि बीच में क्या आता है माइनस, तो प्लस 18 बार माइनस है प्लस माइनस माइनस 18, 4 2 जा माइनस 8, 2 1 जा प्लस 2, लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस ही होगा, 8 प्लस 8 माइनस 2, माइनस 8 माइनस 2 इट विल बी माइनस 10, हियर विल बी 18 माइनस 3 सो 15 माइनस. लास्ट कॉलम 9 टू जा माइनस 18, 4 थ्री जा 12 प्लस 12 बट माइनस 18, आउटर कॉलम माइनस सिंबल इज गिवन टू यू सो इट विल बी माइनस 12, तो माइनस 18 माइनस 12 विल बी माइनस 30. नाउ व्हाट इज टू बी डन, आफ्टर डूइंग ऑल दिस कैलकुलेशन वील हैव टू इक्वल कंपेयर ए एंड बी विथ 1. सो बाई कंपेयरिंग यू कैन सी ए अपॉन माइनस 15, इसका कंपेयर करूंगा कि से 1 अपॉन माइनस 30 से, तो क्या हो जाएगा, यू कैन सी 15 बन जाए 15 अपॉन 30, तो 1 अपॉन 2 इज देयर. सिमिलरली वी अपॉन माइनस 10 का कंपेयर करेंगे 1 अपॉन माइनस 30 से, 10 वी गो ओवर देयर, 10 इज 30 सो इट विल बी 1 अपॉन 3, सो यू गॉट योर वैल्यू 1 अपॉन 2 एंड 1 अपॉन 3. अगर आपका क्वेश्चन सिंपल ही दिया होता शुरू से तो अपना आंसर यहां पर आ जाता, बट हमारा क्वेश्चन सीधा नहीं था, हमें एज्यूम करने की नौबत आई थी. सो हवे ए एंड बी की कीमत तो पाछाना मूल स्वरूप में मुक्ता, सो योर एग्जैक्ट फॉर्म इज 1 अपॉन रूट एक्स इज इक्वल टू ए एंड 1 अपॉन रूट वाई इज इक्वल टू बी, तो सेम वी हैव टू डन ओवर हियर. सो 1 अपॉन रूट एक्स इज इक्वल टू ए, यू गॉट द वैल्यू ऑफ 1 अपॉन 2 एज ए. सो हम सामने रखेंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो आप देख सकते हैं 2 1 2 रूट 1 रूट एक्स, लेकिन हम वी जस्ट वॉन्ट टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स, और हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो हमें रूट को निकालना पड़ेगा, और रूट को निकालने की शर्त क्या है, उसको स्क्वायर कर दो. लेकिन नियम बोलता है कि अगर आप इक्वल टू के इस तरफ किसी एक तरफ स्क्वायर कर रहे हो, कुछ भी चेंज कर रहे हो तो उस तरफ भी चेंज करो. सो इफ यू आर स्क्वायरिंग ओवर हियर यू हैव टू स्क्वायर ऑन द अदर साइड, सो रूट से स्क्वायर उठ जाएगा तो x इज इक्वल टू 2 का स्क्वायर हो जाएगा तो 4. ऑन द सेम डेटा विल डू ऑन द अदर हैंड, वन अपॉन रूट y इज इक्वल टू b बाई डूइंग क्रॉस मल्टीप्लाई आफ्टर पुटिंग द डेटा 3 1 जा 3, 5 1 जा y, so root y is equal to 3, but we need y only, not root y, so y को square करेंगे, so ये root square से क्या हो जाएगा, cancel हो जाएगा. अगर हमने equal to के इस तरफ change किया तो उस तरफ भी change करेंगे, root simple 3 का square हो जाएगा 9, so you can see ये जो root y था ये y हो जाएगा और 3 का हो जाएगा square, so y is equal to 9. तो in this way we have found the solution of x and y, 4 and 9 respectively. So this is all about your 3.6 exercise, friends. In this exercise you will find same kind of questions. Next two questions of question number 3 and question number 4, that will be in your homework. So we'll meet with next video very soon. Till then, bye bye, see you, have a nice day.